क्लाइंट बोलते हैं लग्जरी चाहिए पर फिनिश ऑर्डिनरी होती है। मोस्ट इंटीरियर फेल एक जगह पर होता है, वो है वुड फिनिश। डिजाइन परफेक्ट होती है बट लुक फ्लैट लगता है एंड दैट्स व्हाई मीट स्मोक वीनियर्स। एक प्रीमियम वुड फिनिश जो स्पेस को इंस्टेंटली देता है रिच, डीप एंड सोफिस्टिकेटेड अपील। इसमें नेचुरल वुड वीनियर को स्पेशली ट्रीट किया जाता है जिसमें ग्रेन ज्यादा शार्प, कलर ज्यादा बोल्ड और डेप्थ बिल्कुल प्रीमियम फील देती है। लग्जरी लिविंग रूम हो या हाई एंड बेडरूम्स या हो एग्जीक्यूटिव ऑफिस कैबिन्स, स्मोक वीनियर्स क्वाइटली स्पीक्स लग्जरी। आर्किटेक्ट इसे चूज करते हैं टाइमलेस डिजाइन के लिए, कारपेंटर्स के लिए इजी टू वर्क है और डीलर्स के लिए हाई वैल्यू सेलिंग प्रोडक्ट। अगर आपको अपने प्रोजेक्ट में चाहिए नेचुरल ब्यूटी प्लस प्रीमियम टच तो चॉइस सिंपल है, स्मोक वीनियर्स, बिकॉज प्रीमियम प्रोजेक्ट डिजर्व प्रीमियम वीनियर्स।